मांगता हूँ
انہوں نے دعاؤں کی گزارشیں کی ہیں، اے اللہ تمام کی جائے تمام کے جائز مقاصد میں کامیابی نصیب فرما. اے اللہ ایک بچی کے بارے میں ذکر کیا گیا کہ وہ بیمار ہے، ذہنی معذور ہے، کوئی صاحب کوما میں ہے، اے اللہ ان سب کو صحت کامل عاجل نصیب فرما، جائز مقاصد میں کامیابی نصیب فرما. اے اللہ تیرے نبی کی شان میں گستاخی ہوئی، یقیناً دل تڑپ رہے ہیں، اے اللہ اپنی جگہ میں رہ کر کے جو لوگ اپنے جذبات کو دبا کر اے اللہ اس پر اظہار افسوس کر رہے ہیں، اپنی وساط کے مطابق کوششیں کر رہے ہیں، ان سب کو قبول فرما. اے اللہ ہمارے دو بھائی تیرے نبی کی ناموس کی حفاظت میں جامع شہادت نوش کر چکے ہیں، ان کے درجات بلند فرما، ان کے گھر والوں کو صبر عطا فرما، صبر جمیل عطا فرما. اے اللہ ہم سب کو اپنے دین کی حفاظت عمل کے ذریعے کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ جو مانگا وہ عطا فرما. اے اللہ جو رہ گیا اپنی شان کے مطابق عطا فرما. جو حج کا قافلہ یہ تیسرا آج مدینہ منورہ کے لیے روانہ ہوا ہے بنگلور ایئرپورٹ سے. دو قافلے آلریڈی مدینہ منورہ پہنچ چکے ہیں. بہت ہی خوشی کی بات ہے، بڑی مسرت کی بات ہے کہ پورے حاجی خیریت سے پہنچے ہیں اور وہاں پہ جو ہے ان کا بہت ہی اچھا انتظام کیا گیا ہے. خاص طور پہ کووڈ کا جو کنڈیشنز تھے، کووڈ کے جو مہاماری کا جو ٹرم اینڈ کنڈیشنز تھے، اس پہ ہمارے حاجی جو ہے الحمدللہ مدینہ منورہ پہنچے ہیں. ابھی یہ تیسرا قافلہ ہمارا جو ہے رات کے 12:55 کو یہ بنگلور ایئرپورٹ سے مدینہ کے لیے روانہ ہوگا. الحمدللہ ہم لوگ پورے کرناٹک اسٹیٹ حج کمیٹی پورے حاجیوں کے لیے ارینجمنٹس میں، چاہے ریسپشن ہو، چاہے ان کا لگیج کا ہو، چاہے ویکسینیشن کا ہو، چاہے ان کا جو بھی ان کا ارینجمنٹ ہے، الحمدللہ ہم لوگ کافی اچھے پیمانے پہ گئے ہیں. حاجی ہم بہت خوش ہیں. اچھے پیمانے نہیں، دیکھیے یہ پہلی بار کووڈ کی مہاماری 2 سال کے بعد اب حج ہونے جا رہا. حج کے بھی گورنمنٹ آف انڈیا اور سعودی گورنمنٹ کچھ ایسے گائیڈ لائنس انہوں نے ایشو کی ہے. پہلے ہم نے بار بار حاجیوں کو ٹریننگ ہوتے ٹائم میں ہم نے تربیتی کیمپ میں بتایا ہے کہ آپ کو یہاں پہ 3 دن پہلے آنا پڑے گا، آپ کا آر ٹی پی ٹیسٹ ہوگا، پھر اس کے بعد میں آپ کو جو ہے یہاں پہ کنفرمیشن دیں گے. پہلے حاجی آنا ہے، اس کے بعد ان کا ریسپشن پہ پورا اپلیکیشن ان کا بھرنا ہے. ان کا جیسے اپلیکیشن کنفرم ہوگا، اپلیکیشن بولتے جیسے ویزا آن لائن ہے، ان کا ویزا ہونے کے بعد میں پھر ان کا ٹیسٹ ہوگا. ٹیسٹ میں وہ اگر نگیٹیو آئے تو پھر ان کو ہم نے فارورڈ کیا ہے. بات بول رہے ہیں سہولتیں، اس بات کی بتا رہا ہوں، سہولت کس وجہ سے نہیں ملی، ملی الحمدللہ سہولتیں، لیکن حاجی لوگ کیا ہے ان کو پتہ نہیں ہے کہ کیا کیسے کرنا ہے. ہم نے بتا دیا تھا ٹریننگ میں آپ کو 3 دن پہلے آنا ہے، آپ کا یہاں پہ آر ٹی پی ٹیسٹ ہوگا، پھر دوسری بات ان کا لگیج لیا جائے گا. لگیج میں بھی بیگ ہم کو سعودی انڈین گورنمنٹ سے بیگ دیا گیا ہے، ان کو ہم نے پہلے ٹیسٹ کرایا، اس کے بعد ان کا جو نگیٹیو آیا ان کے بعد ہم نے ان کو کنفرمیشن دیا. تو ایک حاجی کو لگ بھگ آدھا گھنٹہ لگا ہے، تو حاجیوں کی کیو تھی. اور دوسری بات، ہر دن 450 حاجی جا رہے ہیں. آج کا جو قافلہ ہے 900 حاجی جا رہے ہیں، 2 فلائٹ جا رہے ہیں، 450 کے 450 کے. پہلے کیا ہوتا تھا، روز 300 سے 350 حاجی جاتے تھے اور ہم ایک دن پہلے آتے تھے، ان کو رہنے کا کھانے پینے کا تمام انتظام کرتے تھے اور الحمدللہ بہت کمفرٹیبل ہوتا تھا. اب حاجیوں کی تعداد بڑھنے سے، اور دوسری بات حاجیوں کے جتنے بھی رشتہ دار آئے یا ان کے جو بھی ریلیشنز آئے، پورے کے پورے لوگ حج بھون میں رہے. ہم کو ہمارے پاس 100 روم ہے، ہم 1000 حاجی کو رہنے کا ارینجمنٹ کیے، 1000 حاجی کو کھانے کا. اور ایک بار حاجی جب حج بھون میں آ جاتا،
जब उसका कंफर्म हो जाता है, जब वो रजिस्ट्रेशन कर लेता है, तो हज भवन का हाजी हो जाता है। हमारे हज कमेटी के वॉलंटियर्स, हमारा स्टाफ पूरे उनको अंडर में ले लेते हैं, लेकिन हाजियों के साथ उनके कोई रिश्तेदार या कोई उनके एनजीओ वाले आकर के इतना डिस्टर्ब किए हैं, आते ही पहले रूम दो। अरे भाई, पहले आपका रजिस्ट्रेशन होना है, आपका आरटीपीआई टेस्ट होना है, फिर उसके बाद कन्फर्मेशन आएगा, फिर हम आपको लगेज देंगे, आपको अकोमोडेशन देंगे, फूड देंगे। तुरंत आते, पहले नहीं ऐसे ही देते थे हमें, आते रूम देते थे, तो रूम पहले देते थे, लेकिन अब कोविड की महामारी की वजह से हमारा हेल्थ डिपार्टमेंट ने कंडीशन को चेंज किया है। ये हाजियों को हम बार बार बोल रहे थे, लेकिन हम अल्हम्दुलिल्लाह इस हज भवन में मस्जिद के ऊपर हम 1000 लोगों को रहने के लिए 500 लेडीज़ 500 जेंट्स को वहाँ पर रहने का हमने इंतज़ाम किया, और कॉलेज के ग्राउंड में भी हम आए वाले गेस्ट को उनको भी हमने रहने का इंतज़ाम, मस्जिद का इंतज़ाम किया। तो बहरहाल अल्हम्दुलिल्लाह, ये बीदर गुलबर्गा वालों का हाजी का क्या मामला था कि उनको कल सुबह 11 तारीख के सुबह में उनको 2 बजे रिपोर्टिंग करना था। वो हाजी बस से आए, 2 बजे नहीं 3 बजे आए। 3 बजे आने के बाद फौरन वो रूम दो, हम रात तमाम जर्नी करके आए, भाई पहले आपका यहाँ पर रजिस्ट्रेशन होना है, गवर्नमेंट के फॉर्मेलिटीज कंप्लीट होना है, फिर हम आपको रूम देंगे। आप वो कंप्लीट ही नहीं किए, रूम दो। हालांकि हम बोले आपका पूरा फॉर्मेलिटीज कंप्लीट हो गया, जब आपको कन्फर्मेशन मिल गया, आपका वीजा एंडोर्समेंट हो गया, तो हम उनको रूम देंगे। तो वो लोग आ करके, और उनके साथ 130 हाजी है, लेकिन आए 800 लोग, और पूरे लोग रूम में थे हमारे, पूरे लोग इस कैंपस में थे। तो भी अल्हम्दुलिल्लाह हम पूरे आए वालों को, उनको खाने का अरेंजमेंट किया, उनको रहने का अरेंजमेंट किया है, और जो उनके साथ जो वॉलंटियर्स आए, वही जो पहले मैंने आपको दोहराया था, आते ही रूम दो। हमने बोला भाई रूम आपको देने को, कब रूम अलाउड हुए हमारा, हम उनको पहला हमारा जो कल का जो फ्लाइट गया हमने, नहीं आरटीपीआई टेस्ट आने के बाद भी, और दूसरी बात जो हमारा हाजी कल का जो काफिला हमारा 450 हाजी जो हमारा गया, तो हमारा पूरा बिल्डिंग खाली हो गया। 450 हाजी, उनके साथ कम से कम 1000 लोग थे, तो 1500 लोग हमारे 9 बजे खाली हो गए। फिर हमारे रूम्स खाली रहे, हम बीदर गुलबर्गा रायचूर यादगिर पूरे लोगों को दिए, किसी की शिकायत नहीं रही। बीदर के कुछ एक 2-4 लोग थे, वो हमारे स्टाफ को या हमारे वॉलंटियर्स को रूम नहीं मिला, तो उन्होंने बता रहे थे कि कंडीशंस है, गवर्नमेंट की कंडीशंस है, हज कमेटी का रूल्स रेगुलेशन है, आप फॉलो करिए, आपको रूम देंगे। अल्हम्दुलिल्लाह पूरे लोग हाजी रूम में है, उनको तमाम चीज़ों की हमने सहूलतें दी हैं, उनको वाशरूम्स है, उनको खाने पीने का अरेंजमेंट है, इंक्लूडिंग हॉस्पिटल। बार बार हमने यही ट्रेनिंग में बताया था, आपने अपने हेल्थ को मेंटेन करना है, क्योंकि आपका टेस्ट नेगेटिव आया तो आप हज को जा सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अब तक किसी का पॉजिटिव नहीं आया है, जितने भी हाजी कर्नाटक स्टेट से, अब लगभग हमारे पास 1500 हाजी गए। अल्हम्दुलिल्लाह सभी का हेल्थ फिट है, अल्हम्दुलिल्लाह वो सब लोग मदीना मुनव्वरा के लिए रवाना हो रहे। मैं फिर से एक बार कर्नाटक स्टेट हज कमेटी की तरफ से पूरे हाजियों को बहुत मुबारकबाद देता हूँ, उनके आए वाले रिश्तेदार इस कैंपस में उनको भी बहुत मैं मुबारकबाद देता हूँ। देखिए अल्हम्दुलिल्लाह जो तीसरा काफिला निकल रहा है, माशाल्लाह बहुत अच्छे से अच्छा इंतज़ाम किए थे हमारे चेयरमैन साहब, हमारे मेम्बरान, मैं सभी का शुक्रिया अदा करता हूं, मैं भी आज ए मेम्बर हूं। माशाल्लाह देखिए हमारे ईओ साहब और हमारे मेम्बरान और हमारा स्टाफ, हमारे खासकर रऊफुद्दीन कचेरी वाले साहब ने बहुत अच्छे से अच्छा इंतज़ाम किए हैं और दिन रात बोल के काम कर रहे हैं, और इससे ज़्यादा खुशी और क्या है। अल्लाह आप सब जा रहे हैं, अच्छी तरह दुआ करें इंशाल्लाह हमारे कर्नाटक के लिए और हमारे रऊफुद्दीन कचेरी वाले साहब के लिए, चेयरमैन साहब के लिए और हमारे मेम्बरान के लिए और हमारे कर्नाटक के लिए और सारे हिंदुस्तान के मुसलमानों के लिए दुआ करें अच्छी तरह करके बोल के। मीटिंग में रहते हैं, जहां पर रहती है नींद आती रहती है, उस जगह में सोते रहते हैं और कुछ नहीं है। माशाल्लाह अच्छे से अच्छा इंतज़ाम हुआ है। देखिए कभी भी अच्छाई जहाँ पर रहती है वहाँ पर दुश्मन जो लग रहते हैं उन्हों थोड़ा बात करते हैं, इसमें कोई गुंजाइश ही नहीं है। माशाल्लाह अच्छे से अच्छा इंतज़ाम है, और खाने का, पीने का और जाने का, ट्रांसपोर्ट का और वॉलंटियर्स, माशाल्लाह आप बोल नहीं सकते हमें कर्नाटक के अंदर, और कर्नाटक के अंदर हो सारे हिंदुस्तान के लिए वॉलंटियर्स यहाँ पर जितना बेंगलोर में इतना अच्छा इंतज़ाम करते हैं कहीं नहीं मिलता आपको। कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी से सारे हिंदुस्तान में इतना अच्छा इंतज़ाम किए हैं, फिर भी ये अल्लाह का लाख लाख शुक्र है। आप सबको भी मुबारक हो, जाने वाले हाजियों को मैं मुबारकबाद देता हूँ, और उधर जाकर अच्छी से अच्छी दुआ करें इंशाल्लाह यहाँ पर अमन और शांति के लिए करके। शुक्रिया सर। तकरीबन 2000 के करीब
यहाँ पर जमा है। तो इसी ये 20 साल से अभी तक ये पहली मर्तबा इस तरह का हम लोगों को सामना करना पड़ रहा है। इससे पहले जो है 6000 हाजी जा रहे थे, उस वक्त का दौर 300 या 350 के अंदर हज को जो फ्लाइटें रवाना हो रही थी, तो इसमें हम लोगों को दिक्कत नहीं थी। और अब जो है एक नया टेस्ट निकला है, आरटीपीसीआर टेस्ट भी करवाना है, वो जो है उसके बाद में जो है वो 60 आवर्स का हमें लोग वक्त देना पड़ेगा। 2-3 दिन का जो है उसी का जो है वक्त लग जाएगा। हम लोग हाजियों को तकरीबन 2 दिन पहले बुलाना पड़ रहा है। इसमें ये सेंट्रल हज कमेटी का जो है और सऊदी अरब का जो है ये नया कानून लगा हुआ है, इसलिए हम लोगों को बहुत दिक्कत हो रही है। इंशाल्लाह फिर भी हम लोग संभाल रहे हैं। जो कुछ हो रहा है क्या मैं वॉलंटियर्स और तमाम हज कमेटी के मेंबर्स और चेयरमैन दिन रात हम लोग काम कर रहे हैं। ये शिकायत से ज़्यादा मैं एक बेबुनियाद इल्ज़ाम इसको करा देना चाहता हूँ। ये सरासर इल्ज़ाम है कि यहाँ को हाजियों को रहने के लिए सहूलत नहीं की है। आज तक 22 साल में आज जो हज हो रहा है 2022 का, बहुत कठिन परिस्थिति में हज हो रहा है। पहले हाजी को एक दिन 24 घंटे या 36 घंटे अवेलेबल आना था। इस वक्त आरपीटीसी टेस्ट के मुताबिक 70/2 घंटे पहले बुलाना है, इसलिए हर एक हाजी 3-4 दिन क़याम होता है। तो इसके मुताबिक 4 दिन के हाजियों का भी हम हिसाब डाले तो 1900 हाजियों को यहाँ रहने की सहूलत का इंतज़ाम किया गया है। इसमें और जो भी इल्ज़ाम है सरासर बेबुनियाद है, और हज कमेटी और चेयरमैन हज कमेटी के मेम्बर्स हैं, इस बेबुनियाद इल्ज़ामों को सरासर निकाल नहीं। वो तो ठीक है, आरटीपीसीआर की वजह से दिक्कत आ रही है। क्या तमाम हाजियों को रहने का इंतजाम किया गया है? बेशक रहने का इंतजाम किया गया है, अर्जी तौर पे मस्जिद वो भी उनका रहने का इंतजाम किया है, और जो भी उनके बेसिक नेसेसिटी है उनका ख्याल कर रखा है। नो, हर एक हाजी को जैसे जैसे प्रायोरिटी बेसिस पे जो फर्स्ट कम फर्स्ट सर्विस, पहले फ्लाइट के लिए पहला फ्लाइट के वास्तव को पहले सहूलत दे देते हैं। जैसे ही पहले फ्लाइट यहाँ से निकलती है तो दूसरे फ्लाइट के हाजियों को उसकी सहूलत मुहैया करती है।